Hello, welcome to Legacy IAS Academy, your go-to destination for the UPSC exam preparations. In today's video, we will be discussing basically environment questions from year 2020, along with a detailed analysis and discussions like we have done already for 2021 and 2022, and this series will continue. But before we dive into that, we want to check in your preparations. We understand that it can be a stressful time because now just 70 plus days are more left for the UPSC prelims exam 2023. Especially if you are not seeing improvement in your test score. So we understand that it can be a stressful time. But remember, it is completely normal to feel concerned. Even the best of us struggle with certain questions. That's why we are here to remind you that there are other methods to help you answer those tricky questions. Sometimes all you need is a little lateral information or peripheral information or elimination methodology. And even though UPSC tried to eliminate these methods in some questions, basically in 2022 prelims exam, where they have asked few questions like only one pair, only two pair, only three pairs, like that. But they were still available. Around more than 13 questions in 2022 prelims exam where easily you can apply elimination method. So that is the reason is UPSC will continue to be in the upcoming years also with these elimination methods. So these around, for example, in 2020, 2021 and 2022, on an average 13 to 15 questions were available which easily can be solved with elimination method. Correct? So that is the reason is, don't take that much stress. Even though best of the student also cannot actually solve more than 35 to 40 questions in UPSC exam with full confidence. I'm telling you, this is the honest truth. Not more than 35 to 40 or sometimes 45 questions with full confidence. So that is the reason is rest of the questions may they use basically this lateral information, peripheral information or elimination method. For example, there are 15 questions will be there that you can easily apply elimination method. You can get the answer. And there may be 3 to 4 questions where you are going to apply elimination method, but you cannot get the right answer. But still, if you see 3-4 questions, they are incorrect. And out of this 15, at least 13 questions are correct. Still, your score will be more than 20 mark easily. But for that purpose, revision is the key. Make sure to go through previous year's questions to understand the 20% area from where UPSC asks 80% questions. That is Pareto principles. The 80% questions UPSC is going to ask from the 20% area only. And that 20% topics or area you can understand only when you definitely going through the previous year's questions that is already asked by UPSC. And while UPSC may repeat questions, yes, they will not going to repeat exactly the same. But again, with the right preparation, you can easily solve them. So don't take too much tension. Keep studying and remember, we are here to help you. If you are new to our channel, please subscribe and share with your friends. And if you have any doubts or questions, feel free to ask the comment in the comment sections. Our team will do their best to reach out to you. So without further delay, let's dive into our detailed analysis and discussion of the environment questions from UPSC GS Prelims 2020. First is, in 2021, how many questions they have asked from the environment section? Total 17 questions they have asked. That means rest of the area, total 83 questions were there. Out of that 17 questions, definitely it is a big chunk. You cannot ignore them. Like already we have seen in 2022 and 2021 also, around more than 16 to 17 questions UPSC regularly is asking from the environment section. So this year also in 2021 question papers, prelims, UPSC have asked already 17 questions UPSC has asked. Now one by one questions we are going to analyze them and then we will going to try to find out the answers. And these answers, whatever I am going to provide you, these basically matching with the UPSC key.
So first question, which of the following are the reasons or factors for the exposure to the benzene pollution? First, we need to understand what is this benzene basically. Benzene is C6H6. It is basically a colorless gas. Correct? It is basically a colorless gas. And it is flammable, definitely. Another important thing, it has having sweet odor. So it is basically a volcanic organic compound, volatile organic compound, so it is a pollutant, correct? Volatile organic compound. For example, when you have seen the odor that is coming from the petrol and diesel, that is benzene. For example, when you actually varnish the wood or any other surface, then whatever the odor that is smell coming from the paint, that is benzene. So I hope now you are familiar with the benzene. So this benzene pollutions, from where it is coming? So basically main source of benzene pollutions, main source in the environment, agar dekha jai benzene. Benzene basically is coming from natural process also. Natural process. So what is a natural process basically? For example, volcano. Second is forest fire. This is the natural process. But most of the exposure to the benzene, it results from the human activities. So main source of the benzene pollutions in the environment include basically automobile industry. Because I told you automobile, that fuel they use, then tobacco, smoke, that is another important. Then wood burning, from the basically wood burning and fuel evaporation. Evaporation from gasoline. So definitely automobile exhaust is a right. Tobacco is also, wood burning also. Now what about this 4 and 5? See, using varnished wooden furnitures also, I already told you some smell is coming, that is benzene. So they are not basically direct source. They are not direct source of the benzene pollutions, but definitely these are few exposed areas from where we can get this benzene pollutions. So 4 also may be the right answer, and using products made of polyurethane, they also may be the answer. But again, I am telling you, direct agar dekha jaye, so these industries, they use benzene to make other chemicals that are used to make plastics, furnitures, etc. But they are not the direct source of benzene pollutions. So in UPSC keys jo hai, that was 1, 2 and 3. In UPSC ne jo key diya tha, according to that key, correct answer is 1, 2, 3, but not 4 and 5. But again, if I was there in the exam, definitely my answer also could be 1, 2, 3, 4, 5 only. But again, we need to honor the UPSC key. So for that purpose, the answer is 1, 2, 3 only. So in UPSC exam, it may be possible if you do a lot of overthinking, then answer may be 1, 2, 3, 4 and 5. Because after that, when already paper has been conducted, and after that, to get the answer is easy task. But in that environment to answer, it is a very difficult task. So according to the UPSC answer key, iska answer hoga A, that is 1, 2 and 3. So for example, these are the pollutant like formaldehyde, benzene. So benzene is a colorless, transparent, oily liquid, volatile combustions, and this is the health effect. And these are the source, for example, motor vehicle exhaust, paint, liquid detergent, wood, stain, plastic, pipes, all these are the source of benzene. Formaldehyde also aap padh lo, because already in one of the options mein, okay, in one of the exam mein UPSC ne formaldehyde bhi ek option mein rakha tha, correct? So formaldehyde bhi dekh lena, total volcanic organic compounds ke bare mein dekh lena, and then fine particles ke bare mein. You can pause this video and go through this slide. Now move to another question. We have, with reference to the Indian elephant, consider the following statement. Again, it is a very general question. If you are having little bit curiosity regarding the wildlife, then it may be easy answer for you. So first option is mein diya hai, leader of an elephant group is a female, correct? So yes, leader of an elephant group basically is a female, and that also will be oldest female, correct?
सी बेसिकली लीड्स द ग्रुप इन सर्च ऑफ फूड एंड वाटर. सो बेसिकली वी कैन अंडरस्टैंड वहां पे मैट्रियार्की होती है, नॉट पैट्रियार्की लाइक वी पीपल आर हैविंग हियर. सो फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है. सेकेंड स्टेटमेंट, मैक्सिमम गेस्टेशन पीरियड कैन बी 22 मंथ. यस दिस इज ऑल्सो ए करेक्ट. मैक्सिमम गेस्टेशन पीरियड इज 22, डेफिनेटली मंथ है. So one more information I want to tell you, this is the actually longest gestation periods for any mammal. Any mammal. सबसे longest gestation period है 22 month. So second is also correct. Next is an elephant can normally go on calving till the age of 40 years only. That means an elephant can give actually birth to the baby elephant till the age of 40 years. Yes, normally उनका जो होता है it is 40 to 45 years ही होता है, but definitely it is not कि years only एकदम fix कर दिया है. No, there are various instances are there जहाँ पे they have given birth even at the age of 60 or even at the age of 65 also. So third statement basically will not be the correct statement. Third जैसे ही correct नहीं होगा, ये दोनों तो गए. गायब C and D eliminated now. Fourth is among the states in India, highest elephant population is in Kerala. See, ये एक common sense है. You need to be understand highest population, okay, of tiger in which state, elephant in which state, and then based on national park also, based on tiger reserve also, where maximum number of actually tiger or elephants are there. ये जानना आपको जरूरी है. So among the states in India, highest population of कहाँ पे है? Kerala में. No. Answer is basically it is a Karnataka. We are highest population. So this is correct. Karnataka basically leads the table with around 6049 elephants, followed by basically other states. So 4 is also not a correct statement. The right answer will be 1 and 2 only. Now let's see the number of elephants in various states. So basically the elephant ka jo census hota hai, it is conducted once in 5 years. Like for example, for our humans, ka jo census hota hai India mein, that is conducted every once in 10 years. बट यहां पे जो एलिफेंट का सेंसस होता है वंस इन फाइव इयर्स होता है अंडर द प्रोजेक्ट एलिफेंट. प्रोजेक्ट एलिफेंट एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है. एलिफेंट काउंटिंग मेथड जो होता है वो होता है एक डायरेक्ट काउंटिंग मेथड बेस्ड ऑन साइटिंग्स. एक इनडायरेक्ट मेथड होता है दैट इज डंग डिके. उसमें दे यूज टू सी द डिके रेट ऑफ द डंग एंड देन ओनली दे कैन अंडरस्टैंड हाउ मेनी एलिफेंट्स हैव बीन पास्ड फ्रॉम हियर. सो बेसिकली कर्नाटका 6049 and then for Assam and Kerala neck to neck competition hai 5719 and 5706 and then only Tamil Nadu is there. Uske baad Odisha then Uttarakhand, correct. So dekh sakte ho ki north Indian states are very less and north east states are also very less. So north east mein only leading is Assam, correct. Other aapke jaise Manipur, Mizoram, these are even Madhya Pradesh, Haryana, Himachal Pradesh, Maharashtra. So north of Vindhya jo hai number of elephants are very less. So EH is you can understand and you can remember this. So already हमने बता दिया Project Elephant is a centrally government sponsored scheme है. It was basically launched in 1992 only, correct? And it is implemented around 16 out of okay 29 states. And World Elephant Day, चीज और ध्यान रखना. World Elephant Day is celebrated on 12th August every year. World Elephant Day celebrated on 12th August every year. And there are around 28,000 elephant in India. Kitna hai? 28,000 elephant in India. Correct? Us 28,000 mein aap Karnataka dekh lo kitna ho gaya? 6,000 only. Correct? So around the most, for example, 22 to 25% population only in Karnataka. Okay. So now we will move to another question. Which of the following protected areas are located in Kaveri Basin? पहले मुझे समझना व्हाट इज बेसिन. बेसिकली जैसे गोई दिस इज द मेन रिवर है. दिस इज द मेन रिवर. इस रिवर में फ्यू ट्रिब्यूटरीज आर देयर. दीज आर द ट्रिब्यूटरीज. फॉर एग्जांपल दीज आर द ट्रिब्यूटरीज. सो दिस एंटायर एरिया विल बी कंसीडर्ड एज द बेसिन ऑफ दिस मेन रिवर. ये है मेन रिवर. इस मेन रिवर का जो एंटायर जो एरिया होगा दैट मींस एरिया व्हिच इज बिलोंग्स टू द मेन रिवर एज वेल एज द ट्रिब्यूटरीज एंटायर एरिया इज कंसीडर्ड एज बेसिकली बेसिन. अब फॉर एग्जाम्पल अगर हम कावेरी का ट्रिब्यूटरीज भी देखें तो फॉर एग्जाम्पल ट्रिब्यूटरीज में आएगा लाइक हारंगी रिवर. कौन कौन सा रिवर आएगा लाइक हारंगी रिवर एंड देन फॉर एग्जाम्पल हेमावती रिवर. हेमावती रिवर एंड देन फॉर एग्जाम्पल इट विल कम
शिमसा रिवर, करेक्ट, एंड देन अर्कावती, दिस साइड. सो दिस साइड से आपकी ये सब आएंगी, एंड अगर इस साइड से आए देन लक्ष्मण तीर्था रिवर मिलेगी, एंड आफ्टर दैट बेसिकली कावरी रिवर, वेरी इंपॉर्टेंट रिवर है ये कावनी रिवर, एंड देन भवानी रिवर, एंड देन एक और रिवर जिसको बोलते हैं नोयल रिवर. सो दीज आर द ट्रिब्यूटरीज ऑफ द कावेरी. अब देखते हैं कि वेदर नागर होल जो नेशनल पार्क है, इट इज लोकेटेड हियर. सो इट इज बेसिकली लोकेटेड ऑन कावनी रिवर, नियर कावनी रिवर. पापीकोंडा नेशनल पार्क है, इट इज लोकेटेड ऑन दिस गोदावरी बेसन, बेसिकली इन आंध्र प्रदेश रीजन, ईस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट, वेस्ट गोदावरी डिस्ट्रिक्ट, नियर बाई दैट ओनली. सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व, इट इज ऑन भावनी रिवर, बेसिकली दिस इज लोकेटेड ऑन तमिलनाडु डिस्ट्रिक्ट ऑफ इरोडे. एंड देन वायनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इट इज ऑल्सो लोकेटेड ऑन कावनी रिवर. बेसिकली दीज आर द पार्ट ऑफ दिस वायनाड एंड दिस पार्ट ऑफ नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व. सो क्या होगा, सेकेंड इज नॉट द सेकेंड इज नॉट लोकेटेड इन कावेरी, बिकॉज कावेरी इज द ट्रिब्यूटरी ऑफ कावेरी बेसिन ओनली, कावेरी रिवर ओनली. भावनी इज ऑल्सो ट्रिब्यूटरी ऑफ कावेरी ओनली, एंड सो दैट इज द रीजन इज 1, 3, and 4 विल बी द आंसर. सो आंसर विल बी दिस सी, सी विल बी द आंसर, करेक्ट. सो बेसिकली ये जो इंटायर जो कावेरी बेसिन है, इसका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व है. एक बार हम देखते हैं, जो आपका नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व है, दैट इज नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व, इसके अंडर विच आर द नेशनल पार्क दैट इज कमिंग. एक आता है मुदुमलाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, देन बेसिकली बांडीपुर इन कर्नाटका नेशनल पार्क आफ्टर मैसूर, एंड देन नागरहोल नेशनल पार्क, देन फॉर एग्जाम्पल मुकुर्ती नेशनल पार्क, एंड देन साइलेंट वैली नेशनल पार्क. सो दीज आर द प्रोटेक्टेड एरियाज विच फॉल अंडर दिस नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व, करेक्ट. एंड ऑलमोस्ट एंटायर वायनाड डिस्ट्रिक्ट इज ऑल्सो ड्रेन बाई कावनी ओनली, करेक्ट. सो दीज थिंग्स वी नीड टू रिमेंबर एक्चुअली फॉर 2023 UPSC prelims exam also. Now we will move to another question. Question is, with reference to India's biodiversity, Ceylon frogmouth, copper smith burbet, grey chinned minivet and white throated red start. ये क्या है? Whether ये birds हैं, primates हैं, reptiles हैं, amphibians हैं? See, एक common sense use करो कि अगर if you have read like example पेलिकन्स, लाइक रेड थ्रॉट पेलिकन्स, ऐसा करके डिफरेंट डिफरेंट नेम्स है ना, करेक्ट. तो उनका जो थ्रॉट का जो कलर होता है, बेसिकली दिस इज डेडिकेटेड टू द बर्ड्स. जितने भी बर्ड्स के नाम होंगे, दे आर बेस्ड ऑन द कलर ओनली, लाइक व्हाइट थ्रॉटेड, ग्रे चिंड, करेक्ट और नॉट. सो इफ यू आर एबल टू रीड जस्ट दिस व्हाइट थ्रॉटेड, देन ऑटोमेटिकली यू कैन अंडरस्टैंड इट इज अ बर्ड. अगर इट इज अ वर्ड, देन दिस ऑल्सो विल बी द वर्ड ओनली. सो दैट इज द रीजन इज These are bird basically. Ceylon frog mouth is nothing but Sri Lankan एक bird है जिसका mouth looks like frog only. See this, this is Ceylon frog mouth. And then this is copper smith barbet. This is see grey chinned minivet. And this is for example white throated red start. Correct. So these are all birds. ऐसा questions UPSC ने पहले भी पूछा है. For example, I will give you the एग्जाम्पल. सो यूपीएससी सच टाइप क्वेश्चंस रिपीट भी करते हैं, तो आपको ये एक एरिया पकड़ लेना है कि यूपीएससी आस्क सच टाइप ऑफ क्वेश्चंस. सो दिस विल फॉल अंडर दैट 20% एरिया. जैसे इन 2022 में यूपीएससी ने पूछा विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ए बर्ड, लाइक गोल्डन मसीर, इंडियन नाइट जार, स्पून बिल एंड व्हाइट टेल. देखो कलर में बताया, करेक्ट, नॉट ए बर्ड. सो गोल्डन मसीर आई ऑलरेडी टोल्ड यू इट इज ए फिश, करेक्ट. ऑलरेडी अगर आपने नहीं देखा है तो यू जस्ट गो थ्रू ओके इन यूट्यूब ओके वीडियो सेक्शन, जहां पे 2022 का भी पेपर वी हैव डिस्कस्ड, जहां पे ये पूरा डिटेल में डिस्कस हुआ है. जैसे फॉर एग्जांपल एक 2014 में भी क्वेश्चन आया, इफ यू वॉक थ्रू द कंट्री साइड यू आर लाइकली टू सी सम बर्ड्स,
stalking alongside the cattle to seize the insects disturbed by their movement through the grasses. Which of the following is such bird? So बर्ड पे देखो क्वेश्चन बहुत आते हैं, लाइक पेंटेड स्टॉर्क, नो, ये फिश ईटिंग है, नॉट इंसेक्ट ईटिंग, सो इट विल नॉट बी अवेलेबल इन कंट्री साइड. कॉमन मैना, यस, ये इंसेक्ट ईटिंग है, तो कॉमन मैना अपॉर्चुनिस्टिक बर्ड है, तो डेफिनेटली इट इज ए वन ऑफ द ऑप्शन. ब्लैक नेक क्रेन, अगेन दिस इज अवेलेबल इन हिमालयन रीजन ओनली, सो इट इज, सी अगेन ब्लैक नेक्ड, अगेन कलर दिया, तो ध्यान रखना अगर कलर कोडेड है देन इट विल बी बेसिकली लाइक पेंटेड स्टॉर्क. सो ये क्या है, दीज आर बर्ड्स. सो इसका जो आंसर था वो था टू ओनली. सो दिस सी दिस वाज आस्क्ड इन 2022-2014 यूपीएससी एग्जाम. सो दैट इज व्हाट आई जस्ट वांट टू टेल यू कि यूपीएससी रिपीट क्वेश्चंस, बट आपको ये नहीं जानना है कि एग्जैक्टली यूपीएससी इज गोइंग टू रिपीट द क्वेश्चंस. नो, द पैटर्न यूपीएससी रिपीट एक्चुअली. सो यू नीड टू फॉलो दैट पैटर्न, यू नीड टू एक्चुअली अंडरस्टैंड दैट पैटर्न, सो दैट कि अगर आप ऐसा कहीं पे भी इफ यू आर कवरिंग और रीडिंग लाइक इन द करंट अफेयर्स और एनीवेयर जहां पे बर्ड रिलेटेड थिंग्स आर देयर, तो यू नीड टू बी वेरी केयरफुल बिकॉज दिस कम्स डेफिनेटली अंडर दैट 20% एरिया जहां से यूपीएससी आस्क 80% क्वेश्चन. नाउ मूव टू अनदर क्वेश्चन. विच वन ऑफ द फॉलोइंग प्रोटेक्टेड एरियाज इज वेल नोन फॉर द कंजर्वेशन ऑफ सब स्पीसीज ऑफ ए इंडियन स्वैम्प डियर, जिसको बोलते हैं बारासिंगा, दैट थ्राइव्स वेल ऑन द हार्ड ग्राउंड एंड एक्सक्लूसिवली ग्रैमिनिवोरस. पहले आपको समझना है इस टर्म का मतलब क्या है. ग्रैमिनिवोरस, ग्रैमिनिवोरस बेसिकली दोज एनिमल्स हु एक्चुअली सर्वाइव ऑन ग्रास. सो ग्रैमिनिवोरस क्या है, रिफर्स टू एनिमल्स दैट प्राइमरली ईट ग्रास और अदर प्लांट मटेरियल्स, तो दैट मीन दे आर हर्बीवोरस. अगर आप पूछो दे आर बेसिकली हर्बीवोरस, और आप बोल सकते हो ग्रेजर्स. ऐसी अदर नेम्स भी आपको हम बता देते हैं. अदर ग्रैमिनिवोरस कौन कौन से एनिमल्स हो सकते हैं, लाइक काउ इज ए ग्रैमिनिवोरस, शीप, डियर, करेक्ट, रैबिट, एलिफेंट, ऑल आर बेसिकली हर्बीवोरस और ग्रैमिनिवोरस. अदर जैसे कि फॉर एग्जाम्पल और भी टर्म है जो आपको ध्यान रखना, यू नीड टू रिमेंबर, लाइक फॉर एग्जाम्पल फ्रगीवोरस. फ्रगीवोरस मीन्स क्या होता है, एनिमल्स दैट प्राइमरली ईट फ्रूट, दे आर कॉल्ड एज फ्रगीवोरस. एग्जाम्पल्स लाइक बैट्स, मंकी एंड बर्ड्स. ऐसी एक और टर्म है जिसको बोलते हैं नेक्टिवोरस, नेक्टरी वोरस. ये क्या होते हैं, एनिमल्स दैट प्राइमरली फीड ऑन नेक्टर फ्रॉम फ्लावर्स, दे आर कॉल्ड एज नेक्टरी वोरस. एग्जाम्पल्स हमिंग बर्ड्स, बटरफ्लाई एंड सम स्पीसीज ऑफ बैट्स ऑल्सो. ऐसे ही द इंसेक्टिवोरस, इंसेक्टिवोरस, सो दैट अगेन दोज प्राइमरली ईट इंसेक्ट, दे आर कॉल्ड एज इंसेक्टिवोरस. लाइक हेजॉग्स, हेजॉग ऑलरेडी वी हैव कवर्ड, जो रोल हो जाता है, करेक्ट. सो यहां पे क्वेश्चन ये आता है कि बारहसिंगा बेसिकली कैन बी सीन इन फ्यू एक्चुअली नेशनल पार्क. कौन कौन से नेशनल पार्क में मिलेगा आपको बारहसिंगा, एक मिलेगा आपको दुधवा नेशनल पार्क. ध्यान रखना दीज नेशनल पार्क्स आई एम जस्ट टेलिंग यू, दीज आर इंपॉर्टेंट फॉर द एग्जाम दैट इज कमिंग इन यूपीएससी 2023 और 2024. दुधवा नेशनल पार्क में मिलेगा, वेर इज दुधवा नेशनल पार्क, इन उत्तर प्रदेश, बेसिकली लखीमपुर खीरी डिस्ट्रिक्ट. देन कान्हा नेशनल पार्क दैट इज इन मध्य प्रदेश, इट इज द लार्जेस्ट नेशनल पार्क इन मध्य प्रदेश. एंड थर्ड इज पीलीभीत, अगेन पीलीभीत नेशनल पार्क इज ऑल्सो इन उत्तर प्रदेश. सो बारहसिंगा बेसिकली जो है ना आपका, इट इज अ डियर स्पीसीज, इट इज अ डियर स्पीसीज दैट इज फाउंड इन इंडिया एंड नेपाल. कहां पे मिलेगा, इट इज फाउंड इन इंडिया एंड नेपाल. अगेन क्योंकि क्वेश्चन कैन बी आस्ड कि बारहसिंगा इज एंडेमिक टू इंडिया, तो यू नीड टू नो इट इज फाउंड इन इंडिया एंड नेपाल एंड इट इज बेसिकली एक्सटिंक्ट इन पाकिस्तान एंड बांग्लादेश, वहां पे एक्सटिंक्ट हो गया है, करेक्ट. एंड इट इज लिस्टेड इन अपेंडिक्स वन ऑफ साइट्स एंड शेड्यूल वन ऑफ वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट. अब जो आपका कान्हा नेशनल पार्क है, करेक्ट, इट इज लोकेटेड इन मध्य प्रदेश. मानस नेशनल पार्क, इट इज लोकेटेड इन असम. मुदुमलाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी अभी पढ़े थे, नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व में, करेक्ट. एंड ताल छापर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जो ताल छापर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इट इज लोकेटेड इन राजस्थान. ताल छापर
It is located on the border of Great Indian Thar Desert, and it is basically known for black buck. Dhyan hai black buck that was in controversy with one celebrity from Bollywood. Correct? Here Tal means kya hota? What is the meaning of Tal? Tal means hota hai plain area, plain land. Correct? ब्लैक बक के बारे में अगर थोड़ा इंफॉर्मेशन लेना, ब्लैक बक इट इज शेड्यूल वन में आता है एंड IUCN में दिस ब्लैक बक एक्चुअली कम्स अंडर लीस्ट कंसर्न. ध्यान रखना, इट कम्स अंडर लीस्ट कंसर्न एंड दिस ब्लैक बक इज नॉट ओनली अवेलेबल इन राजस्थान, इट इज अवेलेबल इन अदर स्टेट्स ऑल्सो लाइक गुजरात, आंध्र प्रदेश एंड वेरियस अदर स्टेट्स. सो राइट आंसर विल बी कान्हा नेशनल पार्क. करेक्ट? सो राइट आंसर आपका क्या हुआ? कान्हा नेशनल पार्क. नाउ सिंस आंसर इज कान्हा नेशनल पार्क, सो आई जस्ट वांट टू गिव एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग वेरियस नेशनल पार्क्स इन मध्य प्रदेश. सो मध्य प्रदेश में यू विल गेट लाइक फॉर एग्जांपल फ्रॉम हियर संजय नेशनल पार्क, दिस इज कान्हा नेशनल पार्क बेसिकली इन टू डिस्ट्रिक्ट्स बालाघाट एंड मंडला. करेक्ट? एंड देन पेंच नेशनल पार्क, मेलाघाट नेशनल पार्क फॉर एग्जाम्पल, एंड देन सतपुड़ा नेशनल पार्क. करेक्ट? बांधवगढ़ नेशनल पार्क, पन्ना नेशनल पार्क एंड फूरपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज. करेक्ट? आपको कमेंट सेक्शन में यह बताना है व्हाट इज द नेम ऑफ दैट नेशनल पार्क वेयर एक्चुअली चीतास जो है ना दे वर एक्चुअली इंट्रोड्यूस्ड फ्रॉम अफ्रीकन नेशन. तो आपको यह बताना है व्हाट इज द नेम ऑफ दैट नेशनल पार्क जहां पे चीता एक्चुअली इंट्रोड्यूस्ड हुए हैं फ्रॉम द अफ्रीकन नेशन, एंड यू नीड टू टेल द नेम ऑफ दैट अफ्रीकन नेशन आल्सो. करेक्ट? सो दिस इज योर होमवर्क एंड प्लीज आंसर दिस इन द कमेंट सेक्शन. नाउ मूव टू अदर क्वेश्चन. विच ऑफ द फॉलोइंग आर मोस्ट लाइकली प्लेस टू फाइंड द मस्क डियर इन इट्स नेचुरल हैबिटेट. नेचुरल हैबिटेट मतलब ऐसा ना हो कि दिस इज बिकॉज मस्क डियर कैन बी अवेलेबल इन मैसूर जू ऑल्सो, कैन बी अवेलेबल इन बन्नेरघट्टा जू ऑल्सो, कैन बी अवेलेबल इन दिल्ली जू ऑल्सो. करेक्ट? बट क्वेश्चन है इन नेचुरल हैबिटेट कहां पे मिलेगा. सो मस्क डियर जो मस्क होता है इसकी जो तासीर होती है दैट इज हॉट, सो दैट इज द रीजन दे विल बी अवेलेबल वेयर जहां पे कोल्ड एरिया हो, जहां पे कोल्ड एरिया हो. करेक्ट? मस्क इन नथिंग बट कस्तूरी, तो कस्तूरी जो गर्म होती है ना, तो कस्तूरी गर्म होती है, डेफिनेटली देयर शुड बी इन द कोल्ड रीजन ओनली. अब हम देखते हैं वन बाय वन. अस्कोट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये उत्तराखंड में है. करेक्ट? पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट, गंगोत्री नेशनल पार्क उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तराखंड, किशनपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बेसिकली इट इज नियर दुधवा नेशनल पार्क ओनली इन उत्तर प्रदेश, मानस नेशनल पार्क इट इज असम. सो ये किशनपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इन तराई रीजन में है, विच इज नॉट ए कोल्ड रीजन, तो थर्ड डेफिनेटली विल नॉट बी द आंसर. सो दिस इज नॉट द आंसर. अब आइदर वन टू और वन फोर, सो वन इज डेफिनेटली देयर. अब टू एंड फोर में वी नीड टू चूज वन. सो गंगोत्री नेशनल पार्क इन उत्तराखंड इन उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट, इट इज ए कोल्ड रीजन, सो आंसर विल बी वन एंड टू ओनली. आंसर विल बी वन एंड टू. सो जो आपका ये अभी सेंचुरी है फॉर एग्जाम्पल किशनपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, इसके बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आई टोल्ड यू, इज अ पार्ट ऑफ बेसिकली दुधवा टाइगर रिजर्व. करेक्ट? एंड मानस नेशनल पार्क एंड उसको फॉर एग्जाम्पल दिस इज ऑल्सो ए यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट, ए प्रोजेक्ट टाइगर, ए एलिफेंट रिजर्व ऑल्सो एंड ए बायोस्फीयर रिजर्व ऑल्सो. बहुत इंपॉर्टेंट है ये मानस नेशनल पार्क. करेक्ट? नाउ फ्यू प्रोटेक्टेड एरियाज, क्या एक न्यूज था, ओवर 1000 मस्क डियर यूज टू रोम द एरिया फ्यू डिकेड्स एगो, और अभी उनका जो नंबर है वो रिड्यूस हो गया है. सो फॉर एग्जाम्पल पहले ये रहते थे कहां पे, ये उत्तराखंड का आपका मैप है, उत्तराखंड में दे वर अवेलेबल इन गोविंद पशु विहार नेशनल पार्क में, केदारनाथ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, वैली ऑफ फ्लावर इन नेशनल पार्क, गंगोत्री नेशनल पार्क, नंदा देवी नेशनल पार्क, अस्कोट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी. सो सी दिस इज द ऑप्शंस में ऑलरेडी दिया था, तो यहां हर जगह पहले मस्क डियर यूज टू बी देयर. अब क्या होता है, कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन जस्ट आई वांट टू गिव यू. जो मस्क ग्लैंड होती है, मस्क ग्लैंड
इट इज बेसिकली अवेलेबल ओनली इन एडल्ट मेल. ये इंपॉर्टेंट है इंफॉर्मेशन फॉर यूपीएससी प्रीलिम्स, करेक्ट? एडल्ट मेल. एंड इट्स सीक्रेशंस बेसिकली आर मोस्ट लाइकली यूज टू अट्रैक्ट फॉर मेटिंग ओनली. एंड वन मोर थिंग इंफॉर्मेशन, जो मस्क डियर है, करेक्ट, दे आर हर्बीवोरस, लिविंग इन हिली एंड फॉरेस्टेड एनवायरमेंट्स, जनरली फार फ्रॉम ह्यूमन हैबिटेशंस. एंड दे आर हैविंग, एक्चुअली इफ यू हैव सीन द पिक्चर्स, तो आपको देखा होगा कि दे आर हैविंग टू बिग टीथ, जिसको फैंग भी बोलते हैं. क्या बोलते हैं? फैंग और टस्क. सो दे बेसिकली अवेलेबल ओनली इन एडल्ट, और आप सोचते इन मेल ओनली, नॉट इन फीमेल. सो दे आर जस्ट टू फाइट विथ अदर मेल्स टू शो द डोमिनेंस, करेक्ट? सो दिस इज अनदर इंफॉर्मेशन, यू कैन नोट डाउन इट. नाउ मूव टू अदर क्वेश्चन. In rural road constructions, the use of which of the following is preferred basically for ensuring environmental sustainability? Environmental sustainability means energy should be used less, greenhouse gas emissions should be less, pollution should be less, correct? Or jisko bolte, or to reduce carbon footprint. Carbon footprint means any entity, how much greenhouse gas that entity is producing, that is known as carbon footprint. ऑप्शन में है कॉपर स्लैब. कॉपर स्लैब क्या होता है? जो कॉपर स्मेल्टिंग करते हैं, सो ड्यूरिंग कॉपर स्मेल्टिंग जो कॉपर आपका नीचे रह जाता है, एक थिक जो पदार्थ होता है, थिक मटेरियल दैट इज अवेलेबल हेयर ओनली, इसको बोलते हैं कॉपर स्लैग, करेक्ट? सो कॉपर स्लैग बेसिकली इज ए बाई प्रोडक्ट ऑफ कॉपर एक्सट्रैक्शन बाई स्मेल्टिंग, करेक्ट? इट कंसिस्ट ऑफ ए मिक्सचर ऑफ कॉपर कंपाउंड्स, बेसिकली आयरन, सिलिकॉन डाइऑक्साइड एंड अदर इम्प्योरिटीज. सो कॉपर स्लैग बेसिकली ब्लैक और डार्क ग्रे एंड हैज ए ग्लासी अपीयरेंस. एंड कॉपर स्लैग इज यूज्ड एज ए रिप्लेसमेंट फॉर द सैंड इन कॉन्क्रीट एंड अदर कंस्ट्रक्शन मटेरियल्स. एंड व्हाई इट इज यूज्ड गोइंग टू रिप्लेस सैंड? बिकॉज इट इंप्रूव्स द ड्यूरेबिलिटी एंड स्ट्रेंथ ऑफ concrete and reduce the environment impact of concrete production. So definitely this is a answer. First is a answer. So when first is a answer, then this will not be the answer. This will not be the answer. Next is cold mix asphalt technology. Asphalt means kya hota hai? Hindi mein isko bolte hai damar. Hindi mein kya bolte hai isko? Damar ki road. Damar. Cold mix asphalt technology. So this basically used for patching and repairing potholes only. किस पर्पज के लिए इसको यूज करते हैं? पैचिंग एंड रिपेयरिंग पोथोल्स, करेक्ट? क्रैक्स एंड अदर पेवमेंट डिफेक्ट्स इन द कोल्ड वेदर कंडीशंस व्हेन हॉट मिक्स एस्पाल्ट प्रोडक्शन इज नॉट पॉसिबल. एंड कोल्ड मिक्स एस्पाल्ट टेक्नोलॉजी हैज फ्यू एडवांटेज. क्या एडवांटेज है? नो नीड ऑफ हीटिंग इक्विपमेंट. नो नीड ऑफ हीटिंग इक्विपमेंट which basically reduce energy consumptions and emissions. So ultimately environment sustainability ho gaya. So second is the right answer also. Second is not available here, it is available, A will be the answer, but phir bhi hum dekh lete hain. Geotextile kya hai? Geotextile means like aap jute use kar rahe ho, cloth, aisa kuch, something you are using it, that is geotextile. So geotextile basically used for सेपरेशन. सेपरेशन मतलब जैसे ये रोड है, यहाँ पे आपने कुछ कंक्रीट और सॉइल्स डाल दिया है, उसके ऊपर आपने टेक्सटाइल का एक लेयर डाल दिया है, फॉर एग्जांपल एक चादर जैसा, उसके ऊपर अगेन कंक्रीट डाल दिया है. सो दिस इज फॉर द सेपरेशन पर्पस. और सेकंड, फॉर एग्जांपल ड्रेनेज अगर बना रहे हो तो वहां पे भी यू यूज टू ले डाउन दिस जियो टेक्सटाइल. और फॉर एग्जांपल अगर आपको फिल्ट्रेशन चाहिए, देन वी यूज दिस. और फॉर एग्जाम्पल इफ यू वॉन्ट री इन्फोर्समेंट, मतलब थोड़ा और उसकी ड्यूरेबिलिटी बढ़ाना है, देन ऑल्सो वी यूज जियो टेक्सटाइल. सो जियो टेक्सटाइल इज नॉट दैट एनर्जी कंज्यूम्पशन टेक्नोलॉजी. यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं. इट इज एनर्जी इन्वायरमेंट सस्टेनेबल ऑल्सो एंड रिड्यूस कार्बन इमिशन ऑल्सो. सो दिस इज ऑल्सो द राइट आंसर.
But hot mix asphalt technology, because it is going to use heat, energy use, it is not environment sustainable. Portland cement, again Portland जो cement होता है उसको अगर बनाना है तो it require energy, energy requirement है, then it is not environment sustainable, it will not going to reduce carbon footprint. So 4 and 5 will not be the answer. So right answer is 1, 2 and 3. अब आप जियो टेक्सटाइल एक बार देख लो क्या होता है. What is जियो टेक्सटाइल? See, जियो टेक्सटाइल इज दिस ओनली सब सॉइल कंडीशंस, उसके आपने ऊपर टेक्सटाइल की एक लेयर बिछा दी, जस्ट लाइक फॉर एग्जाम्पल पॉलिथिन जैसा, बट इट इज नॉट ए पॉलिथिन, बस बता दिया आपको. उसके ऊपर आप फिलिंग एग्रीगेट मटेरियल्स वगैरह ये यूज कर रहे हो, दिस इज फॉर द सेपरेशन पर्पज. सो दैट इज जियो टेक्सटाइल. नाउ मूव टू अदर क्वेश्चन. सी देखो, कॉपर स्लैग था, इसमें स्टील स्लैग आ गया. तो डेफिनेटली कॉपर, स्टील, आयरन, अल्मोनियम, यहां से क्वेश्चन यूपीएससी एवरी ईयर पूछ रहा है. तो दिस इज ऑल्सो कम्स फ्रॉम द 20% टॉपिक ओनली, जहां से 80% क्वेश्चंस बनते हैं. तो ये स्टील स्लैग कैन बी द मटेरियल फॉर विच ऑफ द फॉलोइंग, किसमें ये यूज हो सकता है. सो फर्स्ट इंपॉर्टेंट, व्हाट इज स्टील स्लैग? जैसे व्हाट इज कॉपर स्लैग, क्या था? कॉपर स्लैग इज अ बाई प्रोडक्ट ऑफ कॉपर स्मेल्टिंग. सो स्टील स्लैग इज ए बाई प्रोडक्ट ऑफ स्टील मेकिंग, करेक्ट? It is basically produced during the separation of molten steel from the impurities in steel making furnaces. Correct? So basically, जो asphalt roads होते हैं, जिसको damer road बोलते हैं, they are made up of mixtures of aggregates, binders, fillers और सब कुछ उसमें use होता है. Correct? और उसके case में हम वहाँ पे steel slag भी use कर लेते हैं. तो ये construction of base road बनाने में definitely it is useful. It is a correct. स्टील स्लैग्स कैन ऑल्सो बी यूज, करेक्ट? कहां यूज कर सकते हैं? टू करेक्ट द सॉइल एसिडिटी. टू करेक्ट द सॉइल एसिडिटी एज इट कंटेन्स न्यूट्रिएंट्स फॉर द प्लांट्स एंड ऑल्सो एज सिलिकेट फर्टिलाइजर दैट इज कैपेबल ऑफ प्रोवाइडिंग सिलिकॉन टू द प्लांट्स. सो दिस वॉज ऑल्सो द राइट आंसर. थर्ड इज प्रोडक्शन ऑफ सीमेंट. यस, स्टील स्लैग अनदर वेस्ट फ्रॉम द आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री. इट हैज ए पोटेंशियल यूज एज ए रॉ मिक्सचर कंपोनेंट ऑफ अप टू 10% इन मैन्युफैक्चरिंग ऑफ सीमेंट क्लिंकर. सो सीमेंट यूज में भी स्टील स्लैग इज यूज. तो डेफिनेटली आंसर विल बी 1, 2 and 3, करेक्ट? नाउ so steel slags can be used as a raw material in the production of cement. Yes, it can be added to the traditional mixture of limestone, clay and other materials. Silica slag reacts with other materials in the kiln to form compounds called silicates, and silicates are basically a key component of the cement. Steel slag can help reduce amount of energy needed to produce cement. This is very important information for the prelims exam. UPSC fir se kabhi pooch sakta hai aapse. This is because it can partially achieve the high temperature required for the productions easily. So use of steel slag in cement production is a sustainable and cost effective method. So again, this is important statement for UPSC prelims exam. And it reduces waste and conserved natural resources. And it also actually improves durability and strength of the resulting cement. So this slide very important. Please note down informations from here. For your 2023 or 2024 prelims exam, correct? So right answer अभी क्या होगा आपका? D only. So ये already था, ये था production of cement already था. कुछ और information देख लेते हैं. ये हमने information already दे दी है regarding the steel slag. You can pause the video and you can go through each and every points that is given over here, or you can take a screenshot and save in your mobile phone or any device. Please go through this. Now, next question क्या है? Next question है ये, very important है. Coal ash contains arsenic, lead and mercury. बहुत normal है अगर आपने static पढ़ा हो, if you have already gone through static regarding this pollution chapter. So coal basically itself is not that particularly toxic material. But when after it burned for domestic or commercial purpose, then definitely it produce ash, and this ash is going to include lead, mercury, cadmium,
क्रोमियम, आर्सेनिक एंड सेलेनियम, ये हमने क्यों बताए हैं? बिकॉज ऑलरेडी यूपीएससी ने एक बार और इस पे क्वेश्चन पूछा था कि जो कोल ऐश होता है दैट कंटेन्स ओनली फॉर एग्जाम्पल मरकरी एंड लीड एंड नो अदर एक्चुअली मटेरियल्स, नो अदर फॉर एग्जाम्पल दिस हैवी मेटल्स, सो दैट वॉज इनकरेक्ट. देर आर वेरियस हैवी मेटल दैट इज पार्ट ऑफ दैट ऐश ओनली, करेक्ट. सो दैट इज इंपॉर्टेंट. अगेन देखो यूपीएससी ने ये क्वेश्चन रिपीट किया है. नेक्स्ट इज, सो फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, कोल एस कंटेन्स आर्सेनिक लीड एंड मरकरी. लेकिन वहीं अगर ये ओनली लगा दे कि कोल एस कंटेन्स आर्सेनिक लीड एंड मरकरी ओनली, देन इट विल बी एक इनकरेक्ट स्टेटमेंट, बिकॉज क्रोमियम सेलेनियम दीज आर ऑल्सो अवेलेबल, बट यहाँ पे ओनली टर्म वॉज नॉट ओके पुट बाई द एग्जामिनर, सो फर्स्ट विल बी द राइट आंसर. सेकेंड इज, कोल फायर्ड पावर प्लांट रिलीज सल्फर डाइऑक्साइड एंड ऑक्साइड ऑफ नाइट्रोजन टू द एनवायरमेंट. ये तो एकदम बिल्कुल हलवा स्टेटमेंट है, एवरी वन मस्ट बी अवेयर इज जो थर्मल पावर प्लांट होते हैं दे प्रोड्यूस लार्ज अमाउंट ऑफ नाइट्रोजन ऑक्साइड्स एंड सल्फर डाइऑक्साइड्स, करेक्ट. इवन फॉर एग्जाम्पल अभी हम बाद में पढ़ेंगे कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने रिसेंटली एक न्यूज था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्सटेंडेड दिस प्लांट फॉर 2 ईयर्स अगेन, जिसमें ये बोला गया था कि थर्मल पावर प्लांट शुड रिड्यूस द इमिशन ऑफ सल्फर डाइऑक्साइड. तो डेफिनेटली ये भी इनकरेक्ट स्टेटमेंट है, करेक्ट है ये. थर्ड इज, हाईएस्ट कंटेंट इज ऑब्जर्व इन इंडियन कोल, बिकॉज ये न्यूज में है, थर्मल पावर प्लांट गेट्स 2 ईयर एक्सटेंशन टू मीट सल्फर डाइऑक्साइड नॉर्म्स, इट वॉज इन द न्यूज. सी न्यूज वॉज 7 सितंबर 2022, सो दिस इज इंपॉर्टेंट फॉर 2023 प्रीलिम्स एग्जाम. थर्ड स्टेटमेंट है, हाईएस्ट कंटेंट इज ऑब्जर्व इंडियन कोल, यस डेफिनेटली. हम आपको पीआईबी की भी न्यूज बताते हैं, पीआईबी में क्या है, हाईएस्ट कंटेंट, कि एस कंटेंट ऑफ कोल प्रोड्यूस इन द कंट्री इज जनरली 25 to 45%, वेयर एज एवरेज एस कंटेंट ऑफ इंपोर्टेड कोल वेरीज फ्रॉम 10 to 20%. इंडियन कोल हैज कंपेरेटिवली हायर एस कंटेंट देन इंपोर्टेड कोल ड्यू टू ड्रिफ्ट थ्योरी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ कोल डिपोजिट इन इंडिया. अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन इज, व्हाट इज दिस ड्रिफ्ट थ्योरी ऑफ फॉर्मेशन ऑफ कोल डिपोजिट्स इन इंडिया. सी, कोल डिपोजिट्स कैन फॉर्म इन टू वेज, एक वो होता है इन सीटू थ्योरी एंड सेकेंड जो थ्योरी है दैट इज बेसिकली ड्रिफ्ट थ्योरी. दोनों में डिफरेंस क्या है? डिफरेंस ये है कि जो इन सीटू थ्योरी होती है इट इन्वॉल्व्स वेजिटेशन ग्रोइंग एंड डाइंग इन द सेम लोकेशन वेयर इट इज बरीड, रिजल्टिंग इन कोल विथ लोअर एस कंटेंट. फॉर एग्जाम्पल दिस इज द एरिया एंड इन दिस एरिया ओनली वेजिटेशन ग्रो भी हुआ, डाई भी हुआ एंड बरीड भी हुआ, और यहीं से कोल मिला, यहां पर एस कंटेंट विल बी लो. बट ड्रिफ्ट थ्योरी में क्या होता है कि इन्वॉल्व वेजिटेशन बी ट्रांसपोर्टेड बाई वाटर और विंड टू ए न्यू लोकेशन where it eventually buried and transform into coal resulting in coal with higher ash content. So Indian coal is believed to have formed due to this drift theory, correct. And that is the reason Indian jo coal hota hai it contains more ash content. Again ye bahut important again area hai, 20% wala hi hai, because coal se related bahut bar UPSC has asked questions, sometimes एस कंटेंट को लेके, समटाइम सल्फर कंटेंट को लेके, करेक्ट. सो ये यूपीएससी मोस्ट ऑफ द टाइम क्वेश्चन पूछती है, और इंडियन जो कोल है दैट इज नॉट एंथ्रासाइट, सो डेफिनेटली एस कंटेंट विल बी मोर ओनली. नाउ मूव टू अनदर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10. बायोचार कैन बी यूज्ड एज पार्ट ऑफ ग्रोइंग मीडियम इन वर्टिकल फार्मिंग. तो बायोचार क्या होता है? बायोचार बेसिकली टाइप ऑफ चारकोल ओनली, इट इज टाइप ऑफ चारकोल ओनली फ्रॉम प्रोड्यूस फ्रॉम ए ऑर्गेनिक मैटर. बेसिकली जब ऑक्सीजन की जो अवेलेबिलिटी कम हो उस समय पे जो बायोमास को बर्न करते हैं, वट एवर द प्रोडक्ट इज अवेलेबल दैट इज नॉन एज बायोचार. इट हैज सेवरल बेनिफिट्स, बेसिकली इट हैज सेवरल बेनिफिशियल प्रॉपर्टीज दैट मेक इट यूजफुल एज ए ग्रोइंग मीडियम, करेक्ट, इन वेरियस एरियाज. सो अब अगर इसका क्वेश्चन सुन, तो बायोचार बेसिकली इट इज अ चारकोल लाइक मटेरियल प्रोड्यूस्ड बाय हीटिंग बायोमास इन द अब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन. ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, कब? इन द अब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, और लेस अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन इज अवेलेबल एट दैट टाइम.
So use of biochar in vertical farming can increase output significantly. So this is a correct statement. Second is, when biochar is a part of growing medium, it promotes the growth of nitrogen fixing microorganisms. Yes, biochar basically supporting the life of nitrogen fixing microorganisms. Biochar can also decrease soil nitrogen emission also. And it also increases nitrogen use efficiency and nitrogen retention in the soil. ये सारा स्टेटमेंट आपको ध्यान रखना है, करेक्ट? एंड थर्ड स्टेटमेंट क्या है? बायोचार इज अ पार्ट ऑफ ग्रोइंग मीडियम, इट एनेबल्स द ग्रोइंग मीडियम टू रिटेन वाटर फॉर लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम. सो सी, बिकॉज ऑफ इट्स पोरस नेचर, जो बायोचार होता है इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो पोरस होता है, पोरस नेचर. बायोचार कैन इंप्रूव सॉइल्स वाटर रिटेंशन, thereby plants will have more water available to them for a longer period of time, correct? So third is also the correct statement. So right answer will be D, that is 1, 2, and 3. So biomass, biochar, or for example charcoal, these are also important topics for UPSC exam related with environment section. Now move to another question, that is 11. If a particular plant species is placed under Schedule 6 of the Wildlife Protection Act, what is the implication? देखो, हमने already पढ़ा था, there are 6 schedules are there, Schedule 1, 2, 3, 4, 5 and 6. और जो 6 schedule होता है उसमें वो सारे plants होते हैं that is not allowed to cultivate. Simple, ये एक normal है कि such plants cannot be cultivated under any circumstances. So those plants are actually added under this Schedule 6. बट अगर उसी शेड्यूल को थोड़ा डिटेल में पढ़े देन इट विल कम टू नो कि लाइसेंस इज रिक्वायर्ड टू कल्टीवेट दैट प्लांट. अगर आपको वो प्लांट फिर भी कल्टीवेट करना हो तो जो कल्टीवेटर है दे नीड टू टेक द लाइसेंस. सो राइट आंसर इज ए, नॉट बी. राइट आंसर इज ए एक्चुअली, व्हेन वी रीड मोर इन डिटेल. तो यूपीएससी ने भी इसका आंसर ए ही दिया है, तो ए इज द राइट. बट अगेन आई एम जस्ट गोइंग टू टेल यू दिस अगेन कि ऐसा आपसे गलती डेफिनेटली होगा कि एग्जाम हॉल में, कि बिकॉज इन दैट एनवायरनमेंट इट मे नॉट बी पॉसिबल कि यू कैन गेट द राइट आंसर ए. एट दैट टाइम यू डेफिनेटली विल गोइंग टू टेक बी एज अ राइट आंसर बिकॉज यू आर यूजिंग जस्ट कॉमन सेंस, यू हैव नॉट रीड दैट मच ऑफ शेड्यूल 6 इन डिटेल, सो योर आंसर मे बी बी. बट ऐसी गलतियां होती रहती हैं, बट इसकी वजह से आपका एग्जाम सिलेक्शन रुक जाए वो नहीं होगा, वो आपका सिलेक्शन होके रहेगा, करेक्ट? अभी एक और इम्पोर्टेंट है कि जो आपका वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 है, इसमें अमेंडमेंट भी हुआ है. इस अमेंडमेंट में जो शेड्यूल पहले 6 थे वो 6 शेड्यूल हैज बीन कन्वर्टेड इनटू 4 बेसिकली. सो करेंटली जो आपका जो वाइल्ड लाइफ एक्ट है हैव 6 शेड्यूल्स फॉर स्पेशली प्रोटेक्टेड प्लांट, स्पेशली प्रोटेक्टेड एनिमल्स एंड वर्मिन स्पीसीज, करेक्ट? नाउ दिस जो न्यू अमेंडमेंट हुआ इट रिड्यूसेस द टोटल नंबर ऑफ शेड्यूल टू 4 ओनली, करेक्ट? सो बेसिकली रिमूव्स द शेड्यूल फॉर वर्मिन स्पीसीज and insert a new schedule for specimens listed in the appendix under sites. जो भी sites में listed होते हैं उसके लिए एक schedule 4 दे दिया गया. Total अभी schedule हो गए, total आपके 4, not 6. Again, detail में आप, for example, you can search in Google like Wildlife Protection Act Bill Amendment. ये लिखना है Google में, sorry YouTube पे 2022 and बाद में लिख दो Legacy IAS. इतना लिख दो YouTube में, you will get the video and you will get all the details and that detail is taken by our expert faculty, Mr. Gaurav sir. Now move to another important question number 12. What are the advantages of zero tillage in agriculture? Zero tillage basically क्या होता है? Zero tillage means is a way of growing. Zero tillage क्या होता है? Simple. Zero tillage means जहाँ पे आप कोई भी mechanical agitation नहीं ऐसा कर रहे हो because of that. ओके, कंप्लीटली जो एग्रीकल्चर लैंड इज जस्ट लीविंग दैट, उसको बोलते जीरो टिलेज. इसमें फर्स्ट इज सोइंग ऑफ वीट इज पॉसिबल विदाउट बर्निंग द रेसिड्यू ऑफ द प्रीवियस क्रॉप. क्योंकि सी दिस स्टबल बर्निंग एक बड़ा प्रॉब्लम है स्पेशली इन नॉर्थ इंडिया, हरियाणा एंड पंजाब रीजन में, जिसकी वजह से दिल्ली जो कैपिटल सिटी है दैट सफर्ड बिकॉज ऑफ दिस पॉल्यूशन. तो देखो उसी से क्वेश्चन जुड़ा हुआ है. तो सबसे इंपॉर्टेंट, बिकॉज ये चीज मैंने क्लास में भी बताई है कई बार कि व्हाट गवर्नमेंट हैज डन टू रिमूव एक्चुअली और टू रिड्यूस द पॉल्यूशन लेवल इन दिल्ली,
उसके लिए एक मशीन इनके पास है, जैसे इसको बोलते हैं हैप्पी सीडर मशीन। इसमें क्या है कि सोइंग ओविड इज पॉसिबल, यस पॉसिबल इफ यू यूज हैप्पी सीडर मशीन। सो हैप्पी सीडर इज वन ऑफ द यूनिक टेक्निक्स विच इज यूज्ड फॉर सोइंग सीड विदाउट एनी बर्निंग ऑफ क्रॉप रेसिड्यू। सो स्टेटमेंट वन इज करेक्ट। सेकेंड इज विदाउट नीड फॉर द नर्सरी ऑफ द राइस सैपलिंग्स डायरेक्ट प्लांटिंग ऑफ पेडी सीड्स इन द वेट सॉइल इज पॉसिबल। सी इसको बेसिकली हम लोग बोलते हैं डीएसआर टेक्नोलॉजी। डीएसआर टेक्नोलॉजी बेसिकली कुछ और नहीं है, इट इज डायरेक्ट सीडेड राइस जीरो टिलेज, ये है करेक्ट। इसमें इट इज एन अल्टरनेटिव क्रॉप इस्टेब्लिशमेंट मेथड फॉर द राइस, वेयर बेसिकली जो राइस सीड्स होते हैं दे आर सोन डायरेक्टली विदाउट रेजिंग देम इन ए नर्सरी एंड कैन बी डन इन ए जीरो टिलेज कंडीशंस, एंड स्टेटमेंट टू इज करेक्ट। अभी थोड़ी देर में आई विल टेल यू व्हाट इज द एडवांटेज ऑफ दिस डीएसआर मेथड ओवर एक्चुअली ट्रेडिशनल मेथड ऑफ राइस कल्टिवेशन। सेकेंड इज कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन इन द सॉइल इज पॉसिबल, यस इफ क्रॉप्स आर नॉट बर्न्ड, लैंड इज प्रिपेयर्ड थ्रू मैकेनिकल एजिटेशंस, देन कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन रिमेन्स पॉसिबल, देन हंस दिस स्टेटमेंट थ्री इज ऑल्सो करेक्ट। सो आंसर विल बी डी ओनली। अब आते हैं व्हाट इज द एडवांटेज ऑफ जीरो टिलेज। सो एडवांटेज ऑफ जीरो टिलेज बेसिकली ये है, ये आपका अगेन प्रीलिम्स के लिए क्वेश्चन आ सकते हैं यहां से, व्हाट इज द एडवांटेज ऑफ जीरो टिलेज, दिस वी हैव गिवन, प्लीज गो थ्रू एक्चुअली बिकॉज दिस विल बी इंपॉर्टेंट फॉर द अपकमिंग प्रीलिम्स एग्जाम लाइक 2023 और 24 और 25, वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट अगेन व्हाट इज द एडवांटेज ऑफ डायरेक्ट सीडिंग। डायरेक्ट अगर सीडिंग करोगे, इसको बोलते हैं डीएसआर मेथड, डायरेक्ट सीडिंग ऑफ राइस, इसका एग्जाम नो सिग्निफिकेंट रिडक्शन ऑफ यील्ड जैसा सब लोग बोलते हैं, सेविंग ऑन इरिगेशन वाटर बाई 12 to 35%, सो वाटर इफिशियंट है ये, रिड्यूस लेबर एंड ड्रजरी बाई इलिमिनेटिंग सीडलिंग अपरूटिंग एंड ट्रांसप्लांट बिकॉज दिस थिंग इज बेसिकली डन बाई वेमेन ओनली मैक्सिमम, सो वो रिड्यूस हो गया, इट रिड्यूसेस कल्टिवेशन टाइम एनर्जी एंड कॉस्ट, नो प्लांट स्ट्रेस फ्रॉम द ट्रांसप्लांटिंग बिकॉज जब भी आप ट्रांसप्लांट करते हो तो प्लांट स्ट्रेस होता है, ये चीज जरूर देखना बिकॉज प्रीवियस ईयर्स यूपीएससी ने ये क्वेश्चन पूछा था, दिस क्वेश्चन वाज आस्क्ड रिगार्डिंग द प्लांट स्ट्रेस। फास्टर मैच्योरेशन ऑफ क्रॉप्स, यस, लोअर ग्रीन हाउस गैस इमिशंस, यस, क्योंकि मीथेन का जो इमिशन लेवल होगा वो कम होगा बिकॉज नाउ जब आप सैपलिंग लगाते हो नर्सरी में एट दैट टाइम कंप्लीटली जो वो इंटायर इरिगेटेड रखते हो, जिसकी वजह से CH4 का जो फॉर एग्जाम्पल प्रोडक्शन होता है बढ़ जाता है, CH4 इज ए बेसिकली ग्रीन हाउस गैस। देन मैकेनाइज्ड डीएसआर प्रोवाइड्स एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज फॉर यूथ थ्रू सर्विस प्रोविजन बिजनेस मॉडल एंड इट इंक्रीज टोटल इनकम बाय रिड्यूसिंग द कॉस्ट कल्टिवेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज पॉज द वीडियो एंड नोट डाउन ऑल दीज पॉइंट्स। बट अगेन व्हाट इज द कंस्ट्रेंट, बेसिकली कंस्ट्रेंट आपके ये है कि हाई सीड रेट मार्केट में है, सीड्स एक्सपोज टू द बर्ड्स एंड पेस्ट, वीड मैनेजमेंट एक प्रॉब्लम है, हाई रिस्क ऑफ लॉजिंग एंड रिस्क ऑफ पुअर और नॉन यूनिफॉर्म क्रॉप इस्टेब्लिशमेंट, तो ये इसके थोड़े प्रॉब्लम्स हैं, दिस इज ऑल्सो यू कैन नोट डाउन। नाउ मूव टू क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 बेसिकली टॉक्स अबाउट विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट बेस्ट डिस्क्राइब द टर्म सोशल कॉस्ट ऑफ कार्बन। सो बेसिकली व्हाट डज इट मीन सोशल कॉस्ट ऑफ कार्बन, क्या होता है सोशल कॉस्ट ऑफ कार्बन। बेसिकली एक इकोनॉमिक कंसेप्ट है दैट एस्टिमेट द लॉन्ग टर्म डैमेज कॉस्ड बाय ईच एडिशनल टन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड इमिटेड इनटू द एटमॉस्फेयर। सो डेफिनेटली ए विल बी द करेक्ट स्टेटमेंट यहां पे, इट इज अ सिंपल कंसेप्ट है। अगर आपको इंडियन कंटेक्स्ट में समझना है देन सोशल कॉस्ट ऑफ कार्बन कैन हेल्प टू असेस द सोशल एंड इकोनॉमिक कॉस्ट ऑफ क्लाइमेट चेंज सच एज इंपैक्ट्स ऑफ एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स, सी लेवल राइज और डैमेज टू एग्रीकल्चर एंड इकोसिस्टम। सो बेसिकली दिस सोशल कॉस्ट ऑफ कार्बन इट कैन ऑल्सो बी यूज टू एस्टिमेट द कॉस्ट एंड बेनिफिट ऑफ इंडिविजुअल प्रोजेक्ट्स और इन्वेस्टमेंट इन इंडिया। फॉर एग्जाम्पल कि बिल्डिंग ए न्यू पावर प्लांट, अगर कोई एक न्यू पावर प्लांट बिल्ड करना है करेक्ट, और इन्वेस्टिंग इन रिन्यूएबल एनर्जी, कौन सा बढ़िया रहेगा। सो विद द मेथड ऑफ दिस सोशल कॉस्ट ऑफ कार्बन वी कैन अराइव द राइट डिसीजन। सो बाय कंसीडरिंग द सोशल एंड इकोनॉमिक कॉस्ट ऑफ एमिशंस सोशल कॉस्ट ऑफ कार्बन कैन हेल्प टू इंश्योर दैट मोस्ट सोशली एंड इकोनॉमिकली बेनिफिशियल प्रोजेक्ट्स आर प्रायोरिटाइज्ड।
सो आंसर इज ए ओनली. नाउ मूव टू क्वेश्चन नंबर 14. ये बोलता है इन द कंटेक्स्ट ऑफ इंडिया विच ऑफ द फॉलोइंग कंसिडर्ड टू बी द प्रैक्टिस ऑफ इको फ्रेंडली एग्रीकल्चर, जिससे एग्रीकल्चर इको फ्रेंडली हो. करेक्ट. क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन. क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन सिंपली मींस एक एरिया में यू आर डूइंग टू थ्री क्रॉप्स, जिससे फायदा ये होगा कि ये क्रॉप को कोई और न्यूट्रिशन चाहिए, क्रॉप ए को, क्रॉप बी को अनदर न्यूट्रिशन चाहिए, ये दूसरे एक दूसरे को हेल्प करेंगे. लाइक फॉर एग्जांपल लेग्यूम प्लांट्स लगा दिए तो नाइट्रोजन फिक्सेशन आपका हो जाएगा. तो डेफिनेटली इट इज ए इको फ्रेंडली एग्रीकल्चर. यस, नो डाउट अबाउट इट. नेक्स्ट इज इसका है फॉर एग्जाम्पल लेग्यूम इंटेंसिफिकेशन. यस, नाइट्रोजन फिक्सिंग होगा, ये भी इको फ्रेंडली है. देन टेंसियोमीटर यूसेज. टेंसियोमीटर बेसिकली क्या होता है कि इट मेजर द वाटर प्रेशर, कितना वाटर प्रेशर सॉइल में है. तो बाय यूजिंग द टेंसियोमीटर वी कैन एक्चुअली अंडरस्टैंड कि वेदर दैट सॉइल इज नीडेड वाटर और नॉट. सो ऐसा नहीं होगा कि इफ सॉइल इज डजंट नीड वाटर स्टिल वी आर प्रोवाइडिंग द इरीगेशन. सो इसमें वाटर की जो फॉर एग्जाम्पल जो कंजम्पशन होगा दैट विल गोइंग टू रिड्यूस. इट इज ऑल्सो इको फ्रेंडली एग्रीकल्चर. Vertical farming as it is not an eco-friendly. Yes, vertical farming is good. It is a sustainable agriculture hai. When space is not available, then also it is good. It is one of the growing area in agricultural field. But agar hum isko bole it is an eco-friendly agriculture, then it will not be the right answer. And so that is the reason is answer will be A. And UPSC also has given the right answer is A only. Now question number 15. With reference to Desert National Park. Desert National Park, which of the following statement is correct? It is spread over two districts. ये थोड़ा difficult है because it is not possible for you to remember कि each and every national park in districts. Like example, I told you Kanha National Park, it is in two districts. Correct? Balaghat and one more district was there. Correct? But again, इसका मतलब ये नहीं कि you start okay learning or you start rote learning about this national park or किस किस district में how many districts are involved. So इसको अब थोड़े से छोड़ देते हैं. हम elimination method we are going to use. There is no human habitation inside the park. ये एक ऐसा पार्क है जहां पे ह्यूमन हैबिटेशन इज अलाउड एक्चुअली बिकॉज ट्राइबल एरियाज है, ट्राइबल पीपल्स आर लिविंग. सो दैट इज देयर. सो दिस इज द करेक्ट स्टेटमेंट. इट इज वन ऑफ द नेचुरल हैबिटेट ऑफ द ग्रेट इंडियन बस्टर्ड. करेक्ट. इट इज. सो द थिंग इज दिस. सो कॉमनली फाउंड डेजर्ट नेशनल पार्क इज अ नेचुरल हैबिटेट है. सो इट इज एन एरिड एंड सेमी एरिड रीजन. सो ये जो स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है सेकेंड वाला. सेकेंड जैसे ही आपका इनकरेक्ट होगा ये दोनों गायब हो गए, ये भी गायब हो गया. देन आंसर इज वन एंड थ्री. वन एंड थ्री बिकॉज डेफिनेटली इट इज इन टू डिस्ट्रिक्ट ओनली, स्पेशली जैसलमेर एंड बारमेर डिस्ट्रिक्ट. एंड थर्ड इट इज वन ऑफ द नेचुरल हैबिटेट ऑफ द ग्रेट इंडियन बस्टर्ड. यस, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बारे में जरूर जानना आपको है. ग्रेट इंडियन बस्टर्ड बेसिकली, और इसको इंडियन बस्टर्ड भी बोलते हैं, उसको सोन चिड़िया भी बोलते हैं. फॉर एग्जाम्पल it is a large bird with horizontal body and long bare legs, giving it an ostrich-like appearance. And it is among the heaviest of the flying birds. Agar iska IUCN status dekhen, to it is a critically endangered hai. Correct? It comes under critically endangered category only. Aur Desert National Park ke baare mein agar aapko jyada jankari janna hai, to it is situated in the West Indian state, that is Rajasthan only. And this is one of the largest basically national park and covering large area like 3000 square kilometer around. And that is the only thing that you need to understand. Just leave it. Itna kaafi tha. For example, like Rajasthan mein, what are the national parks are there? Or wildlife sanctuaries? Wo hai aapki Sariska. Then Kulodev National Park, jo ki Bharatpur Wildlife Sanctuary hai. That is only Kulodev National Park. And this term jo hai, name jo Kulodev hai, it is coming from the one temple. जो वहां पे एक शिवा टेम्पल है उसी के नाम पे इसका नाम है कुलदेव नेशनल पार्क. देन रणथंभौर वेरी इंपॉर्टेंट है, एवरीवन नीड टू विजिट वंस इन देयर लाइफ. देन चंबल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी. देन सीता माता सेंचुरी बेसिकली इन प्रतापगढ़ डिस्ट्रिक्ट में है. देन सज्जन बेसिकली सज्जनगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी. देन कुंभलगढ़ बेसिकली ये है. एंड देन डेजर्ट नेशनल पार्क, इसके बारे में ये क्वेश्चन था. इजी है. नाउ मूव टू क्वेश्चन नंबर 16. कंसीडर द फॉलोइंग. ये थोड़ा फैक्चुअल टाइप क्वेश्चन है. And 36% of India's districts are classified as overexploited or critical. अगर आप news ज़्यादा नहीं पढ़ी है detail में तो not possible कि आपको ये answer आ पाए. तो इसमें actually में क्या है कि जो भी assessment किया था उसमें जो safe area था वो 71% था. Semi critical जो area था, semi critical वो आपका था 10%. Critical area था it was 4%. एंड ओवर एक्सप्लॉइटेड जो एरिया था
इट वॉज 15%। तो अगर हम क्रिटिकल एंड ओवर एक्सप्लॉइटेड ऐड करें देन ऑल्सो 19% या 36%। 36% इंडिया डिस्ट्रिक्ट आर क्लासिफाइड एज ओवर एक्सप्लॉइटेड और क्रिटिकल, इट इज इनकरेक्ट। देन है दिस सेंट्रल ग्राउंड वाटर अथॉरिटी वॉज फॉर्म अंडर इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट, यस ये बात सही है। और देखो सेम क्वेश्चन इसी के बारे में, सेंट्रल ग्राउंड वाटर अथॉरिटी के बारे में फिर से क्वेश्चन एक बार आया था 2022 यूपीएससी प्रीलिम्स में। तो अगेन देखो यूपीएससी हैज रिपीटेड दिस क्वेश्चन। अगर आपने ये स्टेटमेंट अगर आपको पता होता देन इट विल बी अ वेरी इजी क्वेश्चन इन 2022। एंड इंडिया हैज द लार्जेस्ट एरिया अंडर ग्राउंड वाटर इरीगेशन इन द वर्ल्ड, सो डेफिनेटली यस इंडिया का जो एरिया है 39 मिलियन हेक्टेयर एरिया, अराउंड 67% ऑफ इट्स टोटल इरीगेशन। India has the world's largest groundwater well-equipped irrigation system. So, yes, yes. And जबकि China का जो area है वो सिर्फ और सिर्फ 19 million hectare है, India का 39 million hectare है, USA का 17 million hectare area है, that is third, correct? And Pakistan and Bangladesh basically, Pakistan comes into fourth and Bangladesh comes into the fifth place regarding the largest groundwater reserve. तो इसका क्या होगा? First is incorrect है, तो first incorrect जैसे ही होगा, then two only and two and three. So answer will be 2 and 3 is the right answer. जैसे हमने बताया था कि this जो statement है regarding CGWA ये repeat हुआ था, like for example see in 2022 में question क्या आया था, which one of the following been constituted under Environment Protection Act, और जो central ground जो water authority है it is comes under किसके this Environment Protection Act, easy था ये। Now next question that we need to go through. So, sorry, this is central, okay, groundwater board basically established by renaming all this. So, it is a central groundwater board. This central groundwater board, it was established in 1970 only by renaming the Exploratory and Tube Wells Organizations. It is a subordinate office under this Ministry of Water Resource. It is a national apex body under Jal Shakti Yojana. Just go through it. Now question number 17, among the following tiger reserve, which one of the largest area comes under critical tiger habitat? Again, मैंने बोला ना, large area, large numbers, maximum numbers, this type of questions UPSC is repeatedly asking regarding tiger or regarding elephant. So like Corbett National Park, Ranthambore National Park, Nagarjuna Sagar, Sri Sailam or Sundarban. So many of you, okay, may be going to think during the exam ki Sundarban may be the right answer. बट राइट आंसर बेसिकली कौन सा है आपका, नागार्जुन श्री साईराम, ये है राइट आंसर, नॉट डी। तो एक आप क्या क्या करो, जो भी मिनिस्ट्री की वेबसाइट्स होती हैं, जो कि फॉर एग्जांपल अथॉरिटेटिव वेबसाइट्स होती है, उन वेबसाइट में जाके डेटा जरूर चेक किया करो। सो यस दैट्स ऑल फॉर टुडेज डिस्कशन ऑन यूपीएससी जीएस प्रीलिम्स 2020 एनवायरमेंट क्वेश्चंस। वी होप यू फाउंड इट इनसाइटफुल एंड इन्फॉर्मेटिव। रिमेंबर टू कीप प्रैक्टिसिंग, रिवाइजिंग एंड लर्निंग। And please don't forget to subscribe to our channel for more such videos. And thank you for watching. And if you have any further questions or doubts, please let us know in the comment section. Until next time, keep preparing with Legacy IAS Academy, your trusted partner for UPSC exam preparations. All the best.